अच्छा जी। मैंने काफ़ी सोचा कि कोई प्रॉपर वे होना चाहिए, मुझे कोई अच्छे तरीके से चीज़ें प्रेज़ेंट करनी चाहिए, पर ज़िंदगी चलती जाती है और मुझे इस काम के लिए टाइम नहीं मिल रहा और वाक़यात रिपोर्ट होना रह जाते हैं। अब रिसेंटली क्या हो रहा है कि मैं सुकून से बैठी हुई हूँ, काफ़ी हेक्टिक रूटीन है, मुझे 2-4 काम करने हैं, जो कि नहीं हो रहे काफ़ी दिनों से। एंड आई एम ट्राइंग टू कि जो आज मसरूफ़ियात आ रही हैं मैं उनको ज़रा साइड पे करके कोशिश कर रही हूँ कि इनके लिए वक्त निकाल के वो काम निमट जाएँ। पर क्या हो रहा है कि आज हवा बहुत चल रही है, मतलब इट्स मार्च पर हवा पता नहीं क्यों चल रही है, एकदम से सर्दियों से गर्मियाँ आई हैं और मुझे लग रहा है कि दोबारा ना थोड़ी ठंड हो जाएगी, टेम्परेचर कम हो जाएगा आफ्टर दीज विंड्स। अच्छा, ये पर्दा है हमारा, ये कमरा है मेरा, कमरे के अंदर ये खिड़की है, खिड़की पे ना इस तरह से पर्दा लगा हुआ है। अब एक पर्दे होते हैं जो डिफरेंट तरह के पर्दे होते हैं डिफरेंट लोगों के पास। अब मैं आपको पर्दे का पोस्टमार्टम करके दिखाती हूँ। ये पर्दे का रॉड है, ठीक है। अब जो उस पर पर्दा लगा हुआ है ना, वो इस तरह करके मतलब लगा होता है पर्दा, थोड़ा सा उसके ऊपर भी होता है डंडे के, अपने भी आप पर्दा देखें तो आपको थोड़ा कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, ठीक है। इतना ज़्यादा नहीं होता जितना मैंने बनाया, पर होता है, ठीक है। अब इसके यहाँ पर ना कुछ होते हैं जो कि ऊपर से यहाँ से लटकाए होते हैं, मेरे पर्दे भी यहाँ से नहीं लटकाए हुए, मेरे पर्दे के अंदर इधर सुराख किए हुए हैं और वो मेटालिक रिंग्स हैं, ठीक है, उस पर्दे के अंदर ही, ठीक है। इस तरह करके अगर पर्दा जा रहा है तो पर्दे के ऊपर इस तरह यहाँ पर मेटालिक रिंग्स लगे हैं, ठीक है। देख लिया मैंने कि 10 बार इस तरह ही लगे हुए हैं, ठीक है। ये मेटालिक रिंग्स लगे हुए हैं तो ताकि ना बहुत ज़्यादा रीजन हैं, बहुत लंबी बात हो जाएगी, तो इस तरह से पड़ते हैं। अब इसके पीछे खिड़की है, खिड़की खुली हुई है, गर्मी है, मरना तो नहीं है, मैंने कमरे में खिड़की मैंने खोली हुई है, तो हल्की सी हवा चलती है। ये पर्दा, ये खिड़की है ना पीछे, इधर से आगे होता है, ठीक है। कहाँ पर मूव करते हैं? इंटीरियरली, मीडियल लेटरल मूवमेंट की मैं बात नहीं कर रही, ठीक है। कॉन्सेप्ट क्लियर रखना है आपने, वरना आपको मेरा ह्यूमन नहीं समझ आना। अच्छा जी, तो हो ये रहा है कि जब पीछे से हवा चलती है और ये पर्दा थोड़ा सा इधर होता है और आप देखेंगे ये जो रॉड है इस पर थोड़ा सा जो रिंग्स हैं इस तरह मूव करते हैं, इतने खुले रिंग्स नहीं है, बिल्कुल इस तरह रॉड के बिल्कुल साथ ही है, इस तरह करके ये रिंग्स हैं, ठीक। इतने ज़्यादा साथ भी नहीं है पर इतना ज़्यादा डिफरेंस भी नहीं है, चलो इतना ही है शायद। मैंने दोबारा देखा है, हाँ इतना ही डिफरेंस है। तो थोड़ा सा मूव करते हैं इस वाली साइड से ना रॉड के अगेंस्ट, तो इतनी वो अजीबो गरीब सी आवाज़ आ रही है और वो कॉन्स्टेंटली आई जा रही है क्योंकि वो हवा चली जा रही है, मिनट मिनट बाद वो अजीब, मैं कोशिश करती हूँ आवाज़ रिकॉर्ड हो जाए, अभी भी आ रही है बैकग्राउंड में पर वो इतनी वो नहीं है, समझ गए ना। अच्छा, तो मैंने ना काफ़ी थोड़ी सी एफ़र्ट पुट इन करके तो पर्दे से वो करने की कोशिश की है जो हवा कर रही है उसके साथ। तो अब इसमें कुछ आपको हवा की आवाज़ हो रही है, कुछ आपको कवालियों की आवाज़ आ रही होगी, ठीक है। नंबर 1 आवाज़ आ रही है हवा, दूसरी आपको आवाज़ आ रही है कव्वाली की, तीसरी आवाज़ आ रही है एक रोने की आवाज़ गंदी सी जो कि इस तरह करके होगी, ठीक है। अगर वो उसका, तो वो एग्जैक्टली आई एम टॉकिंग अबाउट दिस काइंड ऑफ वॉइस। आई होप यू हैव अंडरस्टूड इट।